वंदे भारत एक्सप्रेस, जो कि इंडिया की सबसे फास्टेस्ट ट्रेन है, जो कि महज 52 सेकंड में 0 से 100 तक की स्पीड पकड़ लेती है। इस ट्रेन की मैक्सिमम स्पीड 180 किलोमीटर पर आवर है, लेकिन इसे मैक्सिमम 130 किलोमीटर पर आवर पे ही चलाई जाती है। इस वंदे भारत को इंडिया में ही तैयार किया गया है और इसे बनाने में 100 करोड़ की लागत आई है। इस ट्रेन में आपको काफी अलग फैसिलिटीज देखने को मिल जाएंगे, जैसे रिक्लाइनिंग सीट, ऑटोमेटिक फायर सेंसर, वाईफाई फैसिलिटी, बायो टॉयलेट, ऑटोमेटिक